যে গাড়ি কেনার আনন্দ ছিল এক স্বপ্নপূরণের মুহূর্ত সেই মুহূর্তই পরিণত হল দুঃস্বপ্নে শান্তির বাজার টাটা মোটরস প্রোগ্রেসিভ শোরুম থেকে টাটা পাঞ্চ অ্যাডভেঞ্চার মডেলের গাড়ি কিনে চরম প্রতারণার শিকার হয়েছেন ফাং এলাকার বাসিন্দা ভজন লিম্বু আট লক্ষেরও বেশি টাকা খরচ করে কেনা সেই গাড়িটি তিন দিনের মাথায় রূপ নেয় এক ধোঁয়া টেবি পর্যায়ে শর্ট সার্কিটের কারণে আগুনে ভস্মীভূত হয় তার নতুন কেনা গাড়ি ভজন বাবুর গলা কাঁপছিল কিন্তু ভাষা ছিল স্পষ্ট গাড়ি তো পড়ল কিন্তু আজ আমার আশা আমার বিশ্বাস আমার সম্মান সবই ছাই হয়ে গেল তিনি জানান ফায়ার সার্ভিস ও অন্যান্য দপ্তরের তদন্তেও প্রমাণিত হয়েছে যে অগ্নিকাণ্ডের উৎস শর্ট সার্কিট এরপর তিনি যথাযথভাবে ইন্স্যুরেন্স ক্ল্যাম করলেও সেই অর্থের একটা অংশ শোরুমের মালিকের অ্যাকাউন্টে চলে যায় কিন্তু সেই টাকা ফেরত চাইলে শুরু হয় তাল বাহানা না আছে স্বচ্ছ উত্তর না আছে ন্যায্য পরিষেবা অভিযোগটি স্বীকার করেছেন শোরুমের সিএ এবং এক সেলসম্যান সাগর মজুমদারও সংবাদ মাধ্যমের সামনে সত্যতা মেনে নিয়েছেন এতে করে আরও স্পষ্ট হয় শুধু ভজন লিম্বুই নন এই ধরনের হয়রানি শিকার হতে পারেন আরও অনেক সাধারণ ক্রেতা ভজন লিম্বুর চোখে জল গলায় ক্ষোভ ইচ্ছাকৃতভাবে আমার সঙ্গে প্রতারণা করা হচ্ছে আজ আমি শুধু আমার টাকা নয় আমার আত্মবিশ্বাস ফেরত চাই আমি চাই আর কোনো গ্রাহক যেন এই রকম ঠোকেন না টাটা মোটরসের প্রতি আমার আস্থা ছিল কিন্তু আজ তা চূর্ণ मेरा नाम भोजन नींबू है आ, मैंने गाड़ी लिया था 20 जनवरी को लिया और गाड़ी जल गया 25 जनवरी को ठीक है ना इसका मैंने आ, जो जो डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड मांगा मैंने पूरा दे दिया में ना अभी इंश्योरेंस की तरफ से पैसा मेरे को मिलने वाला था लेकिन ये लोग ने क्या किया लोग अपना अकाउंट नंबर दे दिया हाँ उसका अकाउंट में मेरा पैसा घुस गया सिक्सटी ठीक है ना अभी वो सिक्स मेरे को दे रहा नहीं ये लोग बोलते ये डॉक्यूमेंट चाहिए वो डॉक्यूमेंट घुमा रहा है मेरे पैसा कुछ मैंने कहाँ जहाँ बोला वहाँ बात किया सब कुछ बात करना वहाँ मेरे पर बात किया अभी मेरे सत्रह हज़ार भी उलोग ने उलोग ने जो पैसा है जो सत्रह हज़ार ने मेरे से पैसा लिया था वो सत्रह हज़ार भी उन लोग ने मैडम ने बोला कि वो डी टी ऑफिस में दे दिया मैंने डी टी ऑफिस में जाकर इंक्वायरी किया तो उन लोग ने बोला ऐसा पैसा कोई घुसा नहीं सेवनटी थाउजेंड ठीक है ना सेवेंटी था कोई पैसा नहीं घुसा तो मैंने मैडम को बोला आपने झूठ किस लिए बोला मेरे को सत्रह हज़ार आपने से लिया है तो आपने झूठ किस लिए बोला कि वहाँ पैसा दिया अभी वो लोग बोला है कि सर आप तो गाड़ी लेने वाला नया पंच ठीक है ना टाटा पंच टाटा पंच प्लस ले रहे हैं तो ऐसा करता हूँ वो उसमें से रजिस्ट्रेशन का पैसा देना जरूरी है आपने सिर्फ गाड़ी का पैसा देना तो मैंने मैडम को बोला ठीक है गाड़ी का पैसा मैं दे दूंगा हाँ रजिस्ट्रेशन का पैसा लेकिन मेरा पैसा तो दो जो सिक्सटी जो फंसा है आप लोग का अकाउंट में वो पैसा के लिए मुझे इतना घुमा रहा है अच्छा तो बोलो मैं क्या करूँ सर बोलो मैं जब जो बोला जो डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं अभी सागर सर से पूछो ये भी कल बात किया ठीक है ना मैडम से ही बात किया मैडम ने बोला उसका सर से किया जी सर है ना वो जी सर से बात किया जी सर ने जो जो डॉक्यूमेंट रहा है वो सब दे रहा है बोला ये ई मेल करो ई भी किया मैडम ने फिर बोला कि आपका क्या बोलते हैं क्या बैंक का डिटेल भेजो वो भी भेजा मैडम ने अभी ये लोग क्या है ये लोग का जो सीनियर से भी बात किया ये लोग पता है अभी क्या कर रहा है ये लोग का देने का दिल नहीं है मेरे को घुमा रहा है मेरा पैसा सिक्सटी थाउजेंड इंश्योरेंस कंपनी जो पैसा देना है वो पैसा दे रहा है मेरे को लेकिन वो पैसा ये लोग का क्या है टाटा मोटर प्रोग्रेसिव में अटक गया पैसा अभी उसको मेरे को पैसा मेरा पैसा मांग रहा है वो मेरे को घुमा रहा है घुमा रहा है । এই ঘটনায় প্রশ্ন উঠেছে গ্রাহকের ন্যায্য পাওনা আদায় করতে শান্তিবাজার মোটরস কি পদক্ষেপ নেবে ব্যবসা যদি হয় ভরসার ভিত্তিতে তবে এমন প্রতারণা শুধু একটি গাড়ি নয় একটি ব্র্যান্ডের মুখও পুড়িয়ে দেয় বিশ্বাস আর ভরসার মাঝে যদি ফাঁক থেকে যায় তবে ক্রেতারা গাড়ি কিনবেন কিভাবে